एक जादुई जंगल में, जहाँ रोशनी पत्तियों से मुस्कराती थी और हवा खुशबू बनकर बहती थी, वहाँ रहती थी एक नरमी दिल वाली चिड़िया, ब्लू बर्ड। मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हों तो कहानियों को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो लाजमी किया करें। आपकी दोस्त ब्लू बर्ड। सूरज की पहली किरणें जब दरख्तों के पत्तों से छिनकर नीचे आईं तो पूरा जंगल जगमगा उठा। फूलों से खुशबू उठ रही थी, तितलियां नाच रही थी और नदी का पानी चमक रहा था। हर जानवर खुश था। हरन घास खा रहे थे, खरगोश कूद कूद कर रहे थे और बंदर दरख्तों की शाखों से झूलता जा रहा था। दरख्त की सबसे ऊंची टहनी पर ब्लू बर्ड बैठी थी। वो आसमान की तरफ देखकर मीठा सा गीत गा रही थी। इसकी आवाज़ इतनी प्यारी थी कि हवा भी थमकर सुनने लगती थी। जब भी ब्लू बर्ड गाती, जंगल के सब जानवर सुकून महसूस करते। यूं लगता जैसे इसके गाने से जंगल में खुशी बरसने लगती है। एक दिन बंदर ने देखा कि सब जानवर ब्लू बर्ड की तारीफ कर रहे हैं। कोई कहता ब्लू बर्ड का गीत सबसे खूबसूरत है, कोई कहता इसका दिल कितना नरमा है, सबसे प्यार करती है। ये सुनकर बंदर के दिल में हसद उठा। वो अपने आप से बोला, सब इस चिड़िया के गीत सुनते हैं, कोई मेरी बात क्यों नहीं सुनता। फिर उसने आसमान की तरफ देखा, जहां ब्लू बर्ड का सुनहरी घोंसला सूरज की रोशनी में चमक रहा था। क्या शानदार घोंसला है, बंदर बड़बड़ाया। अगर ये मेरा हो जाए तो सब मेरी तारीफ करेंगे। उसी लम्हे बंदर के दिल में लालच का बीज बोया गया। अगली सुबह बंदर ने चालाकी से सोचा, अगर मैं दोस्ती का ढोंग रचाऊं तो ब्लू बर्ड खुद मेरे करीब आ जाएगी। वो आमों के दरख्त पर चढ़ गया, कुछ मीठे आम तोड़े और ब्लू बर्ड को आवाज दी, ब्लू बर्ड आओ नीचे आओ, मेरे पास रसीले आम हैं तुम्हारे लिए। ब्लू बर्ड ने हंसकर जवाब दिया, शुक्रिया बंदर, मगर मैं दाने खाती हूँ, आम नहीं, तुम खुद खाओ। बंदर मुस्कुराया मगर दिल में सोचा, कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल, मुझे बस मौका चाहिए। अगले दिन जब ब्लू बर्ड नदी पर पानी पीने गई, बंदर चुपके से इसके घोंसले के करीब पहुंचा। उसने हाथ बढ़ाया और घोंसले से एक चमकता तिनका खींचने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उसने तिनका तोड़ा, दरख्त हिलने लगा, शाखों से तेज रोशनी निकली और बंदर एकदम चीखा, आहा, ये क्या हो रहा है। दरख्त की शाखों ने सांप की तरह लिपटकर बंदर को जकड़ लिया। वो झूलता हुआ लटकने लगा, घबराहट से चिल्लाता हुआ, बचाओ, कोई तो बचाओ। ब्लू बर्ड ने आवाज सुनी और फौरन वापस उड़ आई। उसने देखा कि बंदर शाखों में फंसा हुआ है। वो नरमी से बोली, बंदर, तुमने मेरे घोंसले को क्यों छुआ? ये तो जंगल की अमानत है, लालच से भरा दिल उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। बंदर शर्मिंदा होकर बोला, मैं बस देखना चाहता था कि तुम्हारा घोंसला इतना चमकता क्यों है। ब्लू बर्ड ने नरमी मगर संजीदगी से कहा, लालच से चमक मांद पड़ जाती है। ये घोंसला मोहब्बत से बना है, दौलत या धोखे से नहीं। बंदर ने सर झुका लिया, उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैं गलत था ब्लू बर्ड, मैं चाहता था सब मेरी तारीफ करें, मगर मैंने अपनी इज्जत खुद खो दी। ब्लू बर्ड मुस्कुराई, गलती सबसे होती है बंदर, मगर जो अपनी गलती मान ले वो बड़ा बन जाता है। वादा करो कि आइंदा कभी लालच नहीं करोगे, बल्कि दूसरों की मदद करोगे। बंदर ने फौरन कहा, मैं वादा करता हूँ, अब से मैं सबके काम आऊंगा और किसी का हक नहीं छीनूंगा। ब्लू बर्ड ने आसमान की तरफ पर फैलाए और एक मीठा सा गीत गाया। दरख्त की शाखें ढीली हो गई और बंदर आजाद हो गया। अगले दिन बंदर दरख्तों से आम तोड़कर सब जानवरों में बांट रहा था। ये लो खरगोश, ये तुम्हारे लिए, और ये हिरन के लिए। सब हैरान थे, बंदर वाकई बदल गया था। ब्लू बर्ड ने ऊपर से गाते हुए कहा, जो बांटे वही पाए, जो लालच करे वो सब कुछ गिनवाए। पूरा जंगल हंसने लगा, खुशी की लहरें फैल गईं। उस दिन के बाद बंदर को सब दानिश बंदर कहने लगे। वो सबकी मदद करता, सबको हंसाता और खुद सुकून में रहता। ब्लू बर्ड हर सुबह गाती, दिल साफ हो तो रोशनी फैलती है, लालच हो तो अंधेरा छा जाता है। मोहब्बत बांटो, खुशी पाओ, यही जंगल का, यही जिंदगी का राज है। लालच हमेशा नुकसान देता है। दूसरों की चीजों पर नजर रखने वाला कभी खुश नहीं रहता, लेकिन जो बांटता है वो दिल से अमीर हो जाता है।
यूं ब्लू बर्ड ने सबको सिखाया कि लालच अंधेरा फैलाता है और मोहब्बत रोशनी, जो बांटे वही पाए।